हेलो गाइस, कैसे उम्मीद करते हैं मस्त हो गए। हमारा पहला ब्लॉग नहीं, दूसरा ब्लॉग, तीसरा ब्लॉग जो भी है। देखो एक पक्षी हमारे वहाँ पे गिर के मरने से बच गई है, हल्का सा है, देखो बेचारी। और ये पक्षी समझ में नहीं आ रहा कहाँ से है, और अभी तक पानी इतना पिला लिए फिर भी जी नहीं रही है बेचारी। कोई जुगाड़ भी नहीं है और समझ में नहीं आ रहा क्या होगा। ऐसे कोशिश तो कर रहा हूँ बच जाए। देखो पानी टप टप छू रहा है इसके मुँह से। चीज़ की फ़र्क है, मैं अपने हाथ में कितनी देर से लिया हूँ और यहाँ पे पानी रखा हूँ। इसमें कब से मैं डुबा रहा हूँ, ऐसे डुबा के ऐसे करके मतलब फेंक रहा हूँ। और अभी तो देखो सांस चल रही है बेचारे की, देखो देखो दिखाता हूँ, ये देखो सांस चल रही है आपने के लिए, बेचारे के लिए। सोच रहा हूँ गर्म हो जाए कुछ, तो गर्म भी हो रहा है। देखो बेचारा कितना नाजुक चीज़ होता है। और ये पक्षी अपने आप ही गिर के, कोई लगता है जहर खिलाया इसको, और हमें यहाँ पे मिला ऊपर से नीचे गिर के। हाँ, मासूमी से देख रहा है इस बच्चे का क्या होगा। और इसके तो बहुत दुख वाली बात है, और इस बेचारे का क्या होगा मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है। समझ रहे हो, बच जाएगा तो अच्छी बात है। और अभी हाथ में लेके बैठा हूँ, कब तक ठीक होगा देखते हैं। इतना दुख हो रहा है इसको देख के ना, सच में बहुत अंदर से वो लग रहा है मुझे। मरते हुए किसी को देखना चाहता नहीं हूँ मैं। अंदर का धड़ धड़ अंदर से अटक रहा है। जब मैं पकड़ा हूँ ना तो अंदर से देखो कितना वो लग रहा है। उड़ जा उड़ जा उड़ जा बाबू, कहीं आगे भूज मत दियो। मर गया। देख रहे हो किस्मत कितनी है। और अभी तक बेचारा क्या लगता है ना, ध्यान से देखो, मर गया है बाबू। हाँ बाबू, जिंदा हो जो रे।